हुजूर ने फरमाया था नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। मेरे भाइयों, अपनी नमाज की हिफाजत करें। हिफाजत से मुराद ये है कि किसी नमाज को ज़ाया ना होने दें, नमाज अपने वक्त पर अदा करें। और आप जितना नमाज से पीछे हटेंगे ना, यानी हमारे एक बुज़ुर्ग थे, वो फरमाया करते थे कि जिस तरह स्कूल से एक छुट्टी कर लें तो अगले दिन जाने को दिल नहीं ना करता, इसी तरह अगर एक नमाज किसी ने छोड़ दी तो अगली नमाज खुद ब खुद उसकी सुस्ती में गुजर जाएगी। आप जितना नमाज के करीब जाओगे, जितना इससे मोहब्बत करोगे, उतना नमाज की तरफ आपकी तवज्जो बढ़ जाएगी।